आज जो है रिपेयरिंग आया है, देखिए हैंडल टूटा हुआ है और लॉक भी ख़राब है। हैंडल टूटा हुआ है, देख सकते हैं। इसको ठीक करना है, 10 से 15 मिनट के अंदर हो जाएगा। A few moments later. हैंडल ख़राब था, वो देख लीजिए, ये पूरा टूटा हुआ था, ठीक हो गया है, सिर्फ 10 मिनट में ठीक हुआ है। आप लोगों को भी रिपेयरिंग करवाना हो 10 से 15 मिनट टाइम दीजिएगा, काम हो जाएगा।